कर लग रहा ग्राम पे रखा है यार, सेम एयरलाइन है। देखो बैंकॉक एयरवेज, बैंकॉक एयरवेज 40 सीट्स है, सेम साइज। टाइट इस ये टाइट देखो 40 सीट्स, 35 36। तो सोच कितना ग्राम का है। पकड़ का आगे क्या कर एंजॉय। मतलब बोल रहा था देखो खाए खतरी मेरी वहाँ से नहीं बना मैंने। खतरी को इतना खतरी में हाईवे भी करा देते हैं। तो इतना बोला मैंने 30 वाली मिल गई। चल आ गया अपने एक दिन करा